जर्नलिस्ट की टीम मौजूद है टीपू सुल्तान मस्जिद की तरफ। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं हमारे पीछे टीपू सुल्तान मस्जिद है। जैसा कि आप सभी लोगों को आज बता दें, आज शहीद दिवस है और ऐसे में टीएमसी के द्वारा आज एक रैली ऑर्गेनाइज कराया गया। तो आइए अब हम ऐसे में यहाँ के कुछ लोगों से बातें करते हैं और उनसे कुछ जानने की कोशिश करते हैं। দাদা আপনি কি বলবেন আজকে শহীদ দিবস আছে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় আসেন, আপনি কি বলবেন? আমরা হাইকোর্ট লিগাল সেল, আমাদের লিগাল সেলের চেয়ারম্যান মনোয়ার ঘটক, আমাদের ল মিনিস্টার, তার নেতৃত্বে তার নির্দেশে আমরা লিগাল সেল এখানে এসেছি, আইনজীবী সেল। আমরা এখানে আজকে যে 21শে জুলাই, সেই 21শে জুলাই একটা বিশাল স্মরণ সভা এটা। 21শে জুলাই 1993 আমার এই বর্তমান যিনি মুখ্যমন্ত্রী, তিনি তখন বিরোধী জায়গায় ছিলেন, নেতৃত্বে দিয়ে প্রচুর আন্দোলন করেছিলেন। সেই আন্দোলনে 13 জন শহীদ হয়েছিল, সেই শহীদ দিবস আজকে পালন করা হয়। প্রত্যেক সময় 21শে জুলাই আমরা এখানে আসি একটা অঙ্গীকার করতে, শপথ নিতে। আগামী এই ভারতবর্ষে যে কেন্দ্রীয় সরকার, বিজেপি সরকার, আপনারা জানেন তিনি সম্পূর্ণভাবে আমাদের যে ফান্ডামেন্টাল লটাকে দুরুচ্ছেদ করতে চাইছে, সংবিধানকে উপেক্ষা করতে চাইছে। সেই নেতৃত্বে মনোয় আমাদের যিনি আছেন মমতা ব্যানার্জি, তিনি কিছুদিন আগে ইন্ডিয়া সমস্ত বিরোধী শক্তিকে একজোট করে ইন্ডিয়া নামে একটা ফেডারেল ফ্রন্ট হয়েছে, তার নেতৃত্বে আমাদের বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী আছে। আমরা এই শহীদ দিবসে তার অঙ্গীকারের জন্য এসেছি। মুখ্যমন্ত্রী মমতা ব্যানার্জি, তিনি যে নির্দেশ দেবেন সেই নির্দেশকে আগামী দিনে আমাদের পাথেয় করে আমাদের অঙ্গীকার তৈরি হবে আমাদের আন্দোলন, এটাই উদ্দেশ্য। দাদা আপনার আন্দোলন কেমন লাগছে? এই আন্দোলন থেকে লক্ষ লক্ষ লোক, আপনি জানেন এখনো প্রচুর লোক যারা স্টেশন থেকে ঢুকতে পারেনি এই কলকাতার এই মেট্রো এখানটায়, সেখানে হাজারে হাজারে লক্ষ লক্ষ লোক সারা বাংলা এই মমতা ব্যানার্জির উপর আস্থা রাখেন। সারা বাংলা আপনি দেখলেন পঞ্চায়েত নির্বাচন হয়ে গেল, বিরোধী শক্তি দারুণভাবে এখানে অপদস্থ করে এত বড় খুন হলো, তবুও কিন্তু মানুষ ভরসা রেখেছে এত চতুর্দিকে এই নবজোয়ার নব এই তৃণমূল গভর্নমেন্টের উপরে ভরসা রেখে এত মানুষ এখানে এসছে। আমরা একমাত্র আমাদের নেত্রী, ঘরের নেত্রী, বাংলার মুখ্যমন্ত্রী, ভারতবর্ষে আগামী দিনের প্রত্যেকের পথ প্রদর্শক, এই মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে আমরা এখানে শপথ নিতে এসেছি। দাদা আপনার এমন চ্যানেলের কি অনুরোধ করবেন? আমরা বলতে চাই আপনারা আজকে সঠিক প্রচার করুন যে মানুষের হৃদয়, মানুষের আবেগ, আজকের দিনে যে শহীদের রক্ত আমরা তাকে স্মরণের মধ্য দিয়ে আমরা সেই রক্তকে সামনে রেখে তার যে মৃত্যু যেভাবে রক্ত স্নাত হয়েছিল 1993 সালে 21শে জুলাই, সেই শহীদের রক্ত হবে রেখে ব্যর্থ, তাকে আমরা সামনে মাথায় নিয়ে আগামী দিনে আমরা ভারতবর্ষ, নতুন ভারতবর্ষ, সবুজ ভারতবর্ষ আমরা आप देख रहे थे लोकल जर्नलिस्ट, और आज ही लोकल जर्नलिस्ट की टीम मौजूद है टीपू सुल्तान के सीदास के ठीक ऑपोजिट। यहाँ पर आज का शहीद दिवस मनाया जा रहा है, सीएम ममता बनर्जी आज यहाँ आने वाली हैं। आप देख सकते हैं लोगों का कितना हुजूम लगा हुआ है यहाँ पर, आइए जाने की कोशिश करते हैं लोग क्या कह रहे हैं। मैम आपको कैसा लग रहा है यहाँ पर आके? बहुत अच्छा लग रहा है। आज सीएम ममता बनर्जी आने वाली है, आप क्या कहना चाहेंगे ममता बनर्जी के बारे में? उनका तो कहने के लिए हमारे पास है ही नहीं। यहाँ पे जितना सारा आदमी है, जो ममता बनर्जी नाम सुन के आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि इतना सारा आदमी मौजूद हुए है सिर्फ ममता बनर्जी को देखने के लिए, और 2026 में जो लोकसभा है उनका क्या कहना है, मतलब वो सुनने के लिए आए हैं। आप ममता बनर्जी को कितना पसंद करती हैं? हाँ, ममता बनर्जी को कितना पसंद करती हैं? बहुत अच्छा, दिल से, मतलब दिल से। आप हर साल यहाँ आती हैं? हाँ। आज इस साल सबसे ज़्यादा फील लग रहा है आपको? ये जो जगह, ये जगह मतलब अगले साल से लग रहे हैं आदमी बहुत कम हो रहा है मेरे ख्याल से, क्योंकि पिछले हुए जो साल में हम आए थे यहाँ पे, यहाँ पे खड़ा होने के लिए भी ठीक से मतलब जगह नहीं मिलता है, इस साल में काफ़ी कंफर्टेबल लग रहे हैं, और भी आदमी होना चाहिए यही। सर आज ममता बनर्जी आने वाली है, आप क्या कहना चाहेंगे? यहाँ पर आना है किस लिए? 21 जुलाई सोई सिग्नल के लिए आया हम लोग। सर आप बंगले में ट्रांसफर कर दीजिए। हम आया जो 21 जुलाई है शहीद दिवस, इसलिए हम लोग आया है यहाँ पर। कैसा लग रहा है? हम लोग यहाँ पर आया, हमारा जो नेत्री है ममता बनर्जी, अभिषेक बनर्जी जो निर्देश देगा, ये 21 जुलाई ऐसे दिन है जो हम लोग को
हर साल हम इस साल आगे क्या करेगा इसके लिए हमारा निर्देश देगा और निर्देश हम लोग पालन करेंगे। हावड़ा 37 नंबर वार्ड है, 37 नंबर वार्ड है, तृणमूल कांग्रेस काउंसिलर दिलीप घोष। सर यहाँ इस साल कम भीड़ लग रहा है आपको? कम भीड़ नहीं, ज्यादा भीड़ है, बाहर में बहुत सारे लोग खड़ा है, वहाँ पर जैम है, तो आगे आगे सभी आप लोग देख सकते हैं कितना आदमी आया है, बहुत आदमी है। अब यहाँ ममता बनर्जी कब आने वाली है, कब आएंगी ममता बनर्जी? हमारा नृत्य आएंगे 1 बजे के अंदर। रैली कब निकलेगी? रैली कब निकलेगी? 10 बजे, 10 बजे सुबह, 10 बजे सुबह, 10 बजे से शुरू हुआ। शहीद चरण, ये हम लोग का शहीद चरण में आया, जो 1993 में जब ममता बनर्जी विरोधी दल नेत्री था, সেই সময় যুব কংগ্রেসের মহিলা প্রেসিডেন্ট ছিলেন, তো এক সেই সময় যে বামপন্থ সরকার আমলে জনগণকে যে নিশ্চিত ভোট দেওয়ার অধিকার ছিল না, সেই জন্যে মমতা ব্যানার্জি যে নো আইডেন্টি কার্ড নো ভোট তার দাবিতে 21 জুলাই উনি এক র্যালির আয়োজন করেছিলেন। उस रैली में उस रैली में 13 जन को नियुक्त हुआ। उस टाइम चीफ मिनिस्टर ज्योति बाबू, उसका स्वराष्ट्र मंत्री था बुद्धदेव बच्चा, उसका नेतृत्व हम लोग का 13 कर्मी को हम लोग को हराया। इसलिए हम लोग हर साल 21 जुलाई को कैसा लग रहा है आपको यहाँ आकर? हाँ, यह सब बहुत खुशी लगता है, ये हम लोग को आज आनंद का दिन है। सिर्फ एक नहीं है, वो 21 जुलाई को जो शहीद है उसके लिए नहीं है, हर साल जो बामपंथ हत्या किया हम लोग का बहुत सारी कर्मी नियुक्त हुआ, इसलिए हम लोग यहाँ पर आते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लोगों की कितनी खुशी जाहिर हो रही है, ये शहीद दिवस लोग फेस्टिवल की तरह मनाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना हुजूम लगा हुआ है लोगों का।